ओम गम गणपते नमः। मित्रों, अगर आपको थ्रोट चक्रा से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, जैसे अगर आपको थायराइड है या खांसी, गले में खांसी की प्रॉब्लम रहती है, गले से रिलेटेड किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम जो आप अपनी चीज़ें कह नहीं पाते हैं, एक्सप्रेस नहीं कर पाते, तो उसके लिए आपको किस शब्द का प्रयोग करना है? हम, HAM, हम शब्द का प्रयोग करेंगे और इसको 108 बार डेली करेंगे। इससे ये सब समस्याएं आपकी जल्द से जल्द दूर हो जाएंगी। राधे राधे मित्रों।